हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है सुदीप रुष्टि। तो आज हम बनाने वाले हैं होममेड हेलीकॉप्टर। तो इसमें चाहिए सीजर, पेन या फिर कोई भी मार्कर ले सकते हो, स्ट्रॉ, आइसक्रीम स्टिक एंड स्क्रू ड्राइवर। और ये ज्योमेट्री बॉक्स में मिल जाएगा, इससे हम होल करेंगे। तो पहले हमें चाहिए आइसक्रीम स्टिक। इसको हम इधर से पतला करके काटेंगे। इधर से आधा, फिर इधर से आधा, थोड़ा पतला कर देंगे क्योंकि ये मोटा है। तो इसको कर दिया और इस साइड से और इस साइड से कर दिया। तो ये कुछ ऐसा बन जाएगा। तो जो पंखे की तरह बन जाएगा, जो घर पे होता है ना। फिर इसके बीच में ये मेरे पास मार्कर है, तो इससे बीच में एक डॉट कर देना है। ऐसे डॉट कर देना है, पीछे भी ऐसे डॉट कर देना है। फिर हम ये हो गया। फिर इसका ढक्कन बंद कर देंगे। फिर ये जो रॉड दिया है ना, इसको ऊपर होल्ड करेंगे। तो इसका यूज़ करना है, इसको ऐसे वी शेप का ऐसे कर देना। तो इसका एक ढक्कन निकालना है, ये वाला मत निकालना नहीं तो लग जाएगा। इसका ऐसे भी करना है, बीच में ऐसे होल्ड करना है। और इसको घुमाना है। होल्ड हो गया। अब इसको निकालना है। फिर एक सीजर लेना है, इसको इधर से ऐसे पकड़ना है। फिर इसके अंदर थोड़ा होल को मोटा करना है, नहीं तो स्ट्रॉ घुसेगा नहीं अंदर। तो इसको ऐसे मोटा करेंगे। मोटा करने के बाद कुछ ऐसा बन जाएगा। तो इसके अंदर हम डालेंगे एक स्ट्रॉ। तो मैं ग्रीन वाला चूज़ करूँगा, नहीं येलो। हाँ ये। तो इसको ऐसे फोल्ड कर देना है। ये जो स्क्रू ड्राइवर है उससे ऐसे रखना है। इसको एक बीच में से ऐसे दबा देना है, ऐसे खींचना। फिर थोड़ा कट कर देना है बीच में से, ऐसा कट करना है। हो गया। अब इसको हाथ से बीच में से ऐसे करेंगे, फिर इसको दबा देंगे। बीच में से ऐसे दबाना है। खोल दिया, बीच में से दबा दिया। तो इसको दबा के रखना, दबा दिया। फिर इसको लेना है, जिसके अंदर फिट करना है। इसे घुमा के फिट करना है, जैसे कि निकले ना, थोड़ा अंदर फिट। आपका होममेड हेलीकॉप्टर रेडी है। थैंक यू फॉर वॉचिंग। लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर।
अब इसको हम ऐसे घुमाएंगे और ऐसे छोड़ देंगे। मैंने बहुत सारे बनाए, ये 2 और ये तीसरा। तो इसको हम ऐसे करके घुमाएंगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग।